जन्म लेता है, कोई भी व्यक्ति वो उतना पाक साफ होता है क्योंकि वो खुदा का, क्योंकि वो रब का, क्योंकि वो सच्चे पातशाह का अंश होता है। और वो अंश कभी भी मैला नहीं होता। मैला हम करते हैं, हम होते हैं, हम अपने आप को साफ नहीं रख पाते, शायद ये कारण है। उसी को लेकर के मैंने अगली कविता आपके सामने कहने का विचार बनाया था और आपने वही बात कह दी। देखिए, तो कविता का शीर्षक है सफर। चांद से मेरे जजीरे तक, टापू धरती को कहा है मैंने। इतना बड़ा समुंदर, उसमें धरती हमारी इतना सा छोटा सा टापू है, और उसमें हिंदुस्तान और हरियाणा और यमुनानगर का वजूद क्या है। परंतु फिर भी लिखा है मैंने कि चांद से मेरे जजीरे तक एक सफेद चादर सी बिछी नजर आती है। चांद से मेरे जजीरे तक एक सफेद चादर सी बिछी नजर आती है। चादर इतनी पाक साफ, लगता है खुदा का रास्ता रहा होगा। चांद से मेरे जजीरे तक एक सफेद चादर सी बिछी नजर आती है, और चादर इतनी पाक साफ, लगता है खुदा का रास्ता रहा होगा। जजीरे पर एक शोर सा बरपा है, जजीरे पर एक शोर सा बरपा है। एक दूसरे को पीछे धकेल सब सफेद चादर पर दौड़ रहे हैं, खुद को खुद से खुदा करने की होड़ में। जजीरे पर एक शोर सा बरपा है, एक दूसरे को पीछे धकेल सब सफेद चादर पर दौड़ रहे हैं, खुद को खुद से खुदा करने की होड़ में। सोचता हूं कभी तो कोई पहुंचा ही होगा, सोचता हूं कभी तो कोई पहुंचा ही होगा, महताब तक खुदा होकर। कभी तो कोई पहुंचा होगा इस सफेद पाक चादर से, क्योंकि ये खुदा का रास्ता है। तो मैं सोचता हूं कि कभी तो कोई पहुंचा होगा महताब तक खुदा होकर। सफेद चादर पर किसी के कदमों के निशान भी नजर नहीं आते। कदमों के निशान मेटाफर है कि आपके कर्म उस चादर पर जाने के लिए इतने पाक साफ कभी नजर नहीं आए कि आप निशान छोड़ के गए हो। सफेद चादर पर किसी के कदमों के निशान भी नजर नहीं आते, बस नजर आता है धूल का बवंडर लोगों के चारों ओर। बस नजर आता है धूल का बवंडर लोगों के चारों ओर, और सुनाई देता है बस एक शोर अहंकार का, मैं। बस नजर आता है धूल का बवंडर लोगों के चारों ओर, और सुनाई देता है बस एक शोर अहंकार का। सफेद चादर के टुकड़े में लिपटी एक रूह पाक साफ चादर से होती हुई जजीरे की ओर आती है। बच्चा जन्म ले रहा है, नई आत्मा जजीरे पर आ रही है। सफेद चादर के टुकड़े में लिपटी एक रूह सफेद पाक साफ चादर से होती हुई जजीरे की ओर आती है। लोग रूह से बेखबर बेताल्लुक, लोग रूह से बेखबर बेताल्लुक। रूह भी हैरान है तांडव के शोर से, शोर भी ऐसा कि रूह भी कांप उठी, और शोर भी ऐसा कि रूह भी कांप उठी। मजबूरन ढांप लिए आंख और कान, ना कुछ देख पा रही है ना कुछ सुन पा रही है। लोग रूह से बेखबर बेताल्लुक, रूह भी हैरान है तांडव के शोर से। शोर भी ऐसा कि रूह भी कांप उठी, मजबूरन ढांप लिए आंख और कान, और शामिल हो गई सफेद चादर पर चांद की ओर भागते लोगों की भीड़ में।
और शामिल हो गई सफेद चादर पर चांद की ओर भागते लोगों की भीड़ में, रूह लोगों की खोज में और लोग रूह की। मुकम्मल कैसे होगी जिंदगी, थमेगा कब ये सफर।